हेलो गाइस, राम राम। आप सभी लोग कैसे हैं? आप लोग क्या कर रहे हैं इस टाइम? हम लोग मैं बताना चाहता हूं कि आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, लाइक भी नहीं कर रहे हैं, शेयर भी नहीं कर रहे हैं, सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं। थोड़ा हमको सपोर्ट करें, तभी जो है मैं वीडियो आगे बना पाऊँ और अच्छा भी लगेगा कि आप लोग सपोर्ट करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा। तो गाइस, हमारे यहाँ कल खूब बारिश हुई, तो आप लोग बताइए आपकी तरफ बारिश हो रही या नहीं। आप सभी को राम राम। थैंक यू, धन्यवाद।